After discussing about priority tables and operator basic properties, we are moving onwards just increment and decrement operations. In case of increment decrement operations, we are using operator plus plus and operator minus minus. There are two symbols to perform increment decrement operations, plus plus and minus minus. Increment decrement can have two forms, either pre or post operations. Agar operator just operand se pehle agrura then pre, agar operator baad mein agrura then post. Unlike just plus plus x or minus minus x, in that case these operations are pre. Means agar operator pehle aa raha then pre increment or pre decrement. Agar operator baad mein apply karte hain after operand, then post operations. Here post increment, post decrement. In case of post increment or any types of increment, basic meaning of increment having x plus plus or plus plus x is equivalent to x equals to x plus 1. Similarly, basic meanings or general meanings of minus minus and x minus minus is equivalent to x equals to x minus 1. Agar x ka current value 10 hai after decrement, now x becomes 9. Same as agar x ka value 10 hai after pre increment, now x becomes 11. These are basic terms about increment decrement. Basic properties about increment decrement operators. First property or rules. First one, required operand must be variables. Required operand must be variable, or we can say increment decrement operators only variables ke sath use karna possible. Like here x or x plus plus, is case mein x kya variable, plus plus is operator. Agar x ke place par directly values use kar de, then compile time error, it is invalid increment operations. You see, increment operations only variables ke liye applicable, it is not applicable for values. In case of values, it will raise L value required compile time error, L value required compile time errors. Next property about increment decrement operators. Increment decrement operators kisi bhi type ke operand ke sath use karna possible. It can be applied upon any data type, can be applied upon any data types. Any data type means maybe characters, character types of variables, integer types of variables, floating point numbers like float or double, like that. All are valid operations. Increment decrement mein just two forms hai, pre or post. Next property, required operand must be variables, not a value. Value generally directly nahi ho sakta hai, indirectly ek stage ho. Next one, behavior of increment decrement operator depends upon compiler to compiler. It is considered as compiler dependent. Most important point in we have increment decrement operations are, it is compiler dependent operator. Compiler dependent. What is mean by compiler dependent? Compiler to compiler same expressions ke respect mein iske meanings or results change hone chances honge. Agar aap same expression turbo c compiler mein solve karoge then ho sakta hai iska result different ho. Agar same expressions boolean compiler mein apply karoge then ho sakta hai different results produce ho. इस केस में जनरली इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट के केस में टू रूल्स फॉलो होंगे, इनिशियलाइजेशन रूल्स एंड असाइनमेंट रूल्स. जस्ट दोनों रूल्स मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा. अगर टर्बोसी कम अभी मैं जितने भी एग्जांपल सॉल्व कर रहा हूं सारे एग्जांपल सॉल्व करें अकॉर्डिंग टू टर्बोसी कंपाइलर. टर्बोसी कंपाइलर केस में इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट एक्सप्रेशन सॉल्व करने से जस्ट पहले चेकआउट करेंगे इस गिवन एक्सप्रेशन इज इनिशियलाइजेशन और असाइनमेंट. बिकॉज इनिशियलाइजेशन के केस में इसका मीनिंग डिफरेंट होगा और असाइनमेंट के केस में इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट ऑपरेशंस का मीनिंग्स कंप्लीटली डिफरेंट है. जनरली टू फॉर्म्स होंगे, इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट रूल्स रिगार्डिंग इनिशियलाइजेशंस,
increment decrement rules regarding assignment. First of all, initialization rule. First one, initialization. Sir, what is mean by initialization or assignments? पहले मैं आपको explain कर रहा हूँ what is the difference between initialization and assignment operations. Initialization and assignment operations perform करने के लिए operator use करेंगे equal operators in both cases. अगर किसी variable में declaration time पर value assign कर दें like data type, variable name, variable value something 10, then this operation is known as initializations during declaration times. किसी भी variables को only one time declare करना possible, इसलिए initialization में कितनी बार possible हो, only one time. One more case, integer x equals to 10. Some other case assume करते हैं like integer a equals to 10, integer b equals to 20, like that. सेम एक्सप्रेशन के अंदर टोटल वेरिएबल्स कितने डिक्लेयर हुए इन दैट केस, टू वेरिएबल्स ए बी. ए के केस में भी ऑकर क्या हुआ है, इनिशियलाइजेशन, और बी के रिस्पेक्ट में भी ऑकर क्या हुआ है, इनिशियलाइजेशन. बिकॉज इनिशियलाइजेशन को आइडेंटिफाई करने का सिंपल वे क्या है, अगर डेटा टाइप्स, वेरिएबल नेम्स और वेरिएबल वैल्यू विद इन अ सिंगल स्टेटमेंट ऑकर हुए देन इनिशियलाइजेशन, अदरवाइज असाइनमेंट. एन अदर केस, some variable declaration integer x, after that x equals to 10, x equals to 20 or something, x equals to x plus 5 something like that. These all are assignment operations. Means initialization or assignment, dono hi cases mein operator kaun sa use ho raha hai, equal operators. लेकिन प्लेस टू प्लेस इनके मीनिंग्स डिफरेंट है. मीन्स फर्स्ट केस में नेम क्या देंगे, इनिशियलाइजेशन ऑपरेशन इफ डेटा टाइप, वेरिएबल नेम एंड वेरिएबल वैल्यू सेम स्टेटमेंट्स में ऑपरेट हो रहा है, अप्लाई कर रहा है, देन इनिशियलाइजेशन रूल, अदरवाइज असाइनमेंट रूल्स. सेकेंड केस में बात करें, अगर डिक्लेरेशन के बाद कोई भी वैल्यू प्रोवाइड करो देन असाइनमेंट रूल्स. क्लियर? तो डिफरेंट मीन्स जब भी इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट ऑपरेशन के केस में कोई भी एक्सप्रेशन ऑकर होता है, तो सबसे पहले आइडेंटिफाई करें टाइप ऑफ एक्सप्रेशन. बिकॉज इनिशियलाइजेशन के केस में इनका रूल डिफरेंट होगा और असाइनमेंट के केस में रूल डिफरेंट होगा. फर्स्ट केस क्या था, इनिशियलाइजेशन, दैट वन इज एग्जाम्पल ऑफ असाइनमेंट. क्लियर? नेक्स्ट वन, मोर अबाउट इनिशियलाइजेशन रूल और इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट ऑपरेटर वर्सेस इनिशियलाइजेशन रूल. फर्स्ट वन, इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट ऑपरेटर सॉल्व कराएंगे अकॉर्डिंग टू इनिशियलाइजेशन रूल्स. इनिशियलाइजेशन रूल के अकॉर्डिंग टोटल टू पॉसिबल ऑपरेशन. वन मोर थिंग्स, जस्ट मैं अभी सारे के सारे एग्जाम्पल सॉल्व करूंगा बेस्ड ऑन इंक्रीमेंट ऑपरेटर. सेम रूल से अप्लाई होंगे डिक्रीमेंट ऑपरेटर्स के लिए, ओनली डिफरेंस क्या होगा, इंक्रीमेंट जब भी अप्लाई होगा देन वन से इंक्रीमेंट करेंगे और डिक्रीमेंट अप्लाई करेंगे तो वन से सब्ट्रैक्शन परफॉर्म होगा. बाकी रूल्स एग्जैक्टली सेम है. फर्स्ट ऑफ ऑल इनिशियलाइजेशन रूल्स. इनिशियलाइजेशन रूल के अकॉर्डिंग सबसे पहले फर्स्ट केस, सॉल्व द गिवन एक्सप्रेशन, सॉल्व द गिवन एक्सप्रेशन फ्रॉम लेफ्ट टू राइट. गिवन एक्सप्रेशन फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, लेफ्ट टू राइट एसोसिएटिविटी. देन सेकेंड स्टेप, आइडेंटिफाई टाइप्स ऑफ ऑपरेटर. तो टाइप्स के केस में टू टाइप्स पॉसिबल होंगे, आइदर प्री और पोस्ट. अगर ऑपरेशन का टाइप क्या है, आइदर प्री इंक्रीमेंट और प्री डिक्रीमेंट, तो इस केस में सबसे पहले अप्लाई करोगे इंक्रीमेंट इन वैल्यू ऑफ वेरिएबल्स. सबसे पहले वेरिएबल का वैल्यू इंक्रीमेंट होगा वन से, और इंक्रीमेंट परफॉर्म कहां होंगे, इनसाइड मेमोरी. आफ्टर इंक्रीमेंट जस्ट रिप्लेसमेंट, replace the required value of variable in place of expression. Replacement करेंगे inside expression और increment करेंगे inside memory. Next one, third case, या तो pre होगा या post. अगर suppose that post operation, post के case में rule different follow करोगे, different rules means सबसे पहले इस केस में जस्ट रिवर्स ऑपरेशन होंगे, पहले रिप्लेसमेंट देन इंक्रीमेंट. प्रीवियस केस में क्या था, पहले इंक्रीमेंट देन रिप्लेसमेंट, लेकिन पोस्ट ऑपरेशन के केस में पहले रिप्लेसमेंट
रिप्लेसमेंट किस प्लेस पर कराएंगे? इनसाइड एक्सप्रेशंस. आफ्टर दैट इमीडिएटली इंक्रीमेंट. इंक्रीमेंट परफॉर्म करेंगे इनसाइड मेमोरी. इनसाइड मेमोरी इंक्रीमेंट मीन्स चेंजिंग वैल्यू. वैल्यू में हमेशा चेंजेस किस प्लेस पर करेंगे? ऑलवेज मेमोरी. और रिक्वायर्ड कहाँ होगा वैल्यू? ऑलवेज इनसाइड एक्सप्रेशन. तो रिप्लेस कहाँ करेंगे? इनसाइड एक्सप्रेशन. प्री के केस में पहले इंक्रीमेंट है, पोस्ट के केस में इंक्रीमेंट बाद में परफॉर्म हो रहा है. सम एग्जाम्पल, फर्स्ट वन, सपोज दैट सम प्रोग्राम लाइक वाइड मैन. इन दैट केस इनसाइड दैट सम वेरिएबल एज इंटीजर एक्स, एक्स इक्वल्स टू वन. नेक्स्ट वन इंटीजर वाई, वाई इक्वल्स टू एक्स प्लस प्लस मल्टीप्लाई वाई प्लस प्लस एक्स. दैट केस देन डिस्प्लेइंग ऑफ प्रिंट एफ वैल्यू ऑफ, हेयर वी आर नॉट फॉलोइंग सिंटेक्सिस. मैं मीन्स करेंट केस में सिंटेक्सिस को फॉलो किया, लेकिन नेक्स्ट प्रोग्राम में डायरेक्टली एक्सप्रेशन राइट करूंगा. देन आपको बार बार आइडेंटिफाई करना होगा व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एक्स एंड वाई. इन दैट केस जब इस टाइप का सिचुएशन अवेलेबल, देन व्हाट इज द आउटपुट ऑफ दिस प्रोग्राम, व्हाट इज एक्सपेक्टेड रिजल्ट्स. इन दैट केस जब इस प्रोग्राम को सॉल्व करेंगे, तो सॉल्व करने के केसेस में सबसे पहले परफॉर्म क्या करोगे? सॉल्व द गिवन एक्सप्रेशंस फ्रॉम लेफ्ट टू राइट. बिफोर दैट जैसे ये एग्जीक्यूशन कंट्रोल मेन फंक्शन के अंदर एंटर हुआ, मेमोरी एलोकेट करेंगे इट्स लोकल वेरिएबल्स एक्स एंड वाई. मीन्स मेमोरी एलोकेशन फॉर एक्स एंड मेमोरी एलोकेशन फॉर वाई. टोटल वेरिएबल्स कितनी उसकी इस केस में? देयर आर टू वेरिएबल्स एक्स एंड वाई. व्हाट इज द इनिशियल वैल्यू ऑफ एक्स? इनिशियल वैल्यू ऑफ एक्स इज वन एंड इनिशियल वैल्यू ऑफ वाई इज गार्बेज. इसके जस्ट और जस्ट ये एक्सप्रेशन सॉल्व हुआ, चेक करो इस केस में जस्ट ए ऑपरेटर सिंबल किस केस में अकर हुआ है? इन केस ऑफ इनिशियलाइजेशन और असाइनमेंट दिस इज इनिशियलाइजेशन बिकॉज ऑफ डेटा टाइप, वेरिएबल नेम्स, वेरिएबल वैल्यू और एक्सप्रेशंस लाइक दैट. इस केस में अप्लाई करेंगे इनिशियलाइजेशन रूल अकॉर्डिंग टू दैट केस. फर्स्ट ऑफ ऑल सॉल्व द गिवन एक्सप्रेशन फ्रॉम लेफ्ट टू राइट डायरेक्शन. जो भी आपके पास एक्सप्रेशन गिवन है, y इक्वल्स टू एक्स प्लस प्लस मल्टीप्लाई बाई प्लस प्लस एक्स. सॉल्व द गिवन एक्सप्रेशन लेफ्ट टू राइट. लेफ्ट टू राइट सॉल्व करने के इसमें आइडेंटिफाई करेंगे व्हाट इज द टाइप ऑफ ऑपरेशंस. ऑपरेशन कौन सा? प्री और पोस्ट. दिस वन पोस्ट ऑपरेशन, क्योंकि ऑपरेटर जस्ट बाद में अग्र हुआ है. पोस्ट है तो रूल कौन सा फॉलो करेंगे? सेकेंड और थर्ड रूल. थर्ड रूल बिकॉज ऑफ पोस्ट. थर्ड रूल के अकॉर्डिंग पहले एक्सप्रेशन के अंदर एक्स का वैल्यू रिप्लेस होगा, देन एक्स में इंक्रीमेंट होगा. इंक्रीमेंट करोगे इनसाइड मेमोरी डायग्राम और ब्लॉक्स. फर्स्ट ऑफ व्हाट इज द मीन्स वाई एक्स प्लस प्लस के प्लेस पर रिप्लेस क्या करेंगे? करेंट वैल्यू ऑफ एक्स, और एक्स का करेंट वैल्यू क्या फाउंड हो रहा है मेमोरी के अंदर? एच वन. रिप्लेस वन. आफ्टर रिप्लेसमेंट अप्लाइंग इमीडिएटली इंक्रीमेंट इन एक्स. एक्स में जब इंक्रीमेंट करें तो इंक्रीमेंट के बाद एक्स की न्यू वैल्यू क्या? वन प्लस वन इज टू. इंक्रीमेंट मीन्स एक्स इक्वल्स टू एक्स प्लस वन. एक्स का प्रीवियस एग्जिस्टिंग वैल्यू क्या था? वन. वन प्लस वन इज टू. तो एक्स का न्यू वैल्यू क्या होगा इसके इसमें? वैल्यू एज टू. ये दोनों ही ऑपरेशन चाहे वो इंक्रीमेंट या रिप्लेसमेंट हो, रिप्लेसमेंट या इंक्रीमेंट, या हमेशा इन ऑपरेशंस को परफॉर्म करें एज अ सिंगल यूनिट. मीन्स कंटिन्यूअस फॉर्म विदाउट एनी गैप. नेक्स्ट वन मीन्स पोस्ट के रिस्पेक्ट में इंक्रीमेंट पहले रिप्लेसमेंट कराया. इनिशियली एक्स का वैल्यू वन था इसलिए रिप्लेस क्या किया? वन. लेकिन इंक्रीमेंट के बाद अब करंटली एक्स का वैल्यू क्या हो चुका है? टू. नेक्स्ट टाइम सेकेंड, सेकेंड केस में बात करें तो इस केस में क्या? प्री और पोस्ट. दिस वन इज प्री ऑपरेशंस. अगर ये ऑपरेशन प्री है तो प्री के अकॉर्डिंग पहले इंक्रीमेंट और पहले रिप्लेसमेंट. इस केस में परफॉर्म क्या करेंगे? पहले प्री के अकॉर्डिंग रूल क्या है? दैट वन पहले इंक्रीमेंट दैट रिप्लेसमेंट. एक्स केस में जब इंक्रीमेंट कराएंगे एक्स का करंट वैल्यू क्या फाउंड हो रहा है? टू. टू प्लस वन इज थ्री. थ्री इज असाइन टू द एक्स. मीन्स फाइनली इंक्रीमेंट के बाद एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी? नाउ एक्स बिकम्स थ्री. आफ्टर थ्री मीन्स इंक्रीमेंट इज कंप्लीटेड इनसाइड मेमोरी. नेक्स्ट वन रिप्लेसमेंट इनसाइड एक्सप्रेशन. एक्स का करंट वैल्यू थ्री हो चुका है इसलिए एक्सप्रेशन के प्लेस पर एक्स का वैल्यू करंट वैल्यू रिप्लेस करेंगे एज थ्री. देन व्हाट इज द रिजल्ट ऑफ दैट एक्सप्रेशन?
3 is assigned to the y. Now y also becomes 3. After that, दोनों ही expression solve, इस expression को solve करने के बाद, then print tab के थ्रू जब output display करो, तो x और y के values क्या found होता है, 3, 3. Then output is 3 and 3. Means currently expression solve किया था by using और by following initialization rule. Same expression just अभी follow करेंगे by using assignment rule. Please note down this. Now next one, same program may solve by using or by following assignment rule. What is mean by assignment rules? Means previous case mein operation ka type kya tha? Initializations. Because of just declaration time. Declaration time initialization. But in that case, sabse pehle main y ko already declare kar raha hu top. उसके बाद assignment perform अब इस operation का type क्या initialization और assignment y already declare हो चुका है int y उसके बाद result assign किया तो इस case में follow क्या करेंगे assignment rule के according what is mean by assignment rule it is as simple as possible compared to initializations इनिशियलाइजेशन और असाइनमेंट के केस में कंपेयर किया जाए तो असाइनमेंट रूल फॉलो करोगे इन दैट केस इस केस में कभी भी आपको ऑर्डर या सीक्वेंस चेक करने की नीड नहीं है सिंपली परफॉर्म फर्स्ट वन टोटली 3 स्टेप्स में अगेन डिवाइडेड है फर्स्ट स्टेप क्या है इसका परफॉर्म All pre-operation, may be pre-increment or pre-decrement. Next one, after that assignment operation. So, uske baad assignment hoga. Then perform all post-operations. Means in that case, pehle pre, then assignment, then post. Or assignment kis mein ho raha hai? Iske case mein y mein. Pehle expression solve hoga, then assignment, then post. Means first case, pre, then assignment then post like that is first order mein kya rahega one then second assignment third is post check kar dein kis type se solve karenge jab bhi assignment operations ke according koi expression show kar rahe hain to iske se mark kar liya karenge ya mark karoge as a order order kya pehle pre then assignment then post jisse aapko yaad rahega currently kitne operations complete ho gaye kitne operations remaining hai in that case is expression ko main separately write kar raha before that jab ye program execute hoga to again is program ke andar total required variables kitne there are two variables x and y memory allocation for x allocation for y initial value of x is 1 initial value of y is garbage उसके बाद जब इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करेंगे एक्सप्रेशन इज एक्स प्लस प्लस मल्टीप्लाई बाई प्लस प्लस एक्स अगर आपको याद हो प्रीवियस केस में सेम एक्सप्रेशन जब इनिशियलाइजेशन रूल्स के अकॉर्डिंग फॉलो किया देन एक्स और वाई का वैल्यू क्या सॉरी इन दैट केस एक्स वाई का वैल्यू क्या मिला था 3 and 3 नाउ इन दैट केस व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एक्स एंड वाई First rule perform all pre. Find out how many pre are there. Only one pre increment in x. Which variable x or y? X. जब first time pre increment perform करो तो increment किसमें होगा x में. X का initial value क्या found हो रहा है 1. 1 में increment भी कितनी बार only one time. Now x becomes 2. Pre के बाद then assignment. Assignment किसमें हो रहा है x में या y में? Assignment operator y के साथ apply हुआ है. Then असाइनमेंट परफॉर्म करने से पहले इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करना होगा और एक्सप्रेशन को सॉल्व करने के रिस्पेक्ट में एक्स के सारे रिप्लेसमेंट सॉरी एक्स के सारे ऑकरेंस रिप्लेस करेंगे करंट वैल्यू ऑफ एक्स व्हाट इज द करंट वैल्यू ऑफ एक्स एक्स का करंट वैल्यू क्या फंड हो रहा है 2 तो एक्स प्लस टू मीन्स चाहे वो प्री हो या पोस्ट हो सभी प्लेसेस पर ऑल ऑकरेंसेस के प्लेस पर रिप्लेस क्या करेंगे सेम वैल्यू फर्स्ट रूल क्या था परफॉर्म ऑल प्री ओनली वन टाइम व्हिच एक्स x becomes 2 then x के सारे ऑकरेंस रिप्लेस करेंगे करंट वैल्यू ऑफ x करंट वैल्यू इज 2 मल्टीप्लाई अगेन इसके प्लेस पर रिप्लेस क्या करें अगेन 2 नाउ अगेन 2 मल्टीप्लाई बाय 2 इज 4 4 इज असाइन टू द y नाउ y becomes
4. After pre is completed, assignment is completed, then remaining pending operation क्या हो जाए इसमें post operations. Next step क्या है post. तो post किस में perform हो रहा है x में या y में variable x. X में जब post increment apply करेंगे तो x का current value क्या फंड हो रहा है 2. One time perform हुए तो one time increment करेंगे 2 + 1 = 3. This is the final value of x and y. जब सेम एक्सप्रेशन प्रीवियसली इनिशियलाइजेशन रूल्स के अकॉर्डिंग सॉल्व किया था देन एक्स और वाई का वैल्यू क्या मिला था इस केस में 3 3, बट इन दैट केस अकॉर्डिंग टू असाइनमेंट रूल रिजल्ट इज 3 and 4. प्रैक्टिस पॉइंट ऑफ व्यू से सेम रूल्स एक बार फिर से प्ले करोगे आप लोग मीन्स इस वीडियो को 2 टाइम वॉच करना. 2 टाइम वॉच करने के बाद आपको कंपेयर करना व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन इनिशियलाइजेशन रूल एंड असाइनमेंट रूल. इसके अलावा मैं अभी कई सारे एग्जाम्पल्स आपको सॉल्व कराऊंगा. क्लियर.